मेंसेस की इलामतें हैं, बहुत जल्दी हों, बहुत ज़्यादा हों, लंबा अरसा ठहरने वाले हों, या और तकलीफ़ें जिनके साथ दर्दें होती हैं मेंसेस में, इन सब में मुख्तलिफ दवाएँ मुख्तलिफ वक्तों में मैं आपको बताता रहा हूँ। लेकिन ये दवा जो है ये भी काबिल तवज्जो है, इसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। हार्ड ड्राई शेकिंग कॉफ जो लंबी और क्रॉनिक हो, आर्जी नज़ले ज़ुकाम के नतीजे में ना हो बल्कि ठहर जाए, उसमें ये दवा मुफीद है। पल्स्टिल्ला भी ऐसी कॉफ को नरम करने में काम आती है। बाज़ दफ़ा स्टेनम दी जाए तो वो खुश्क की तरफ मायल कर देती है बलगम को निकाल के, और उसके बाद अगर पल्स्टिल्ला दी जाए तो वापस स्टेनम में तकलीफ़ कम होती है और बलगम जल्दी उखड़ के निकल रहा होता है। लेकिन पल्स्टिल्ला वो बाज़ दफ़ा उसके नतीजे में खुश्क होकर तो इरिटेशन बाकी रह जाती है, खांसी रहती है, लेकिन बलगम नहीं उखड़ता या होता ही नहीं, इन्फ्लेम्ड हो जाता है सब कुछ। उस सूरत में अगर पल्स्टिल्ला दी जाए तो वो अगर शफा ना भी कर सके तो उसे वापस स्टेनम की हालत में धकेल देती है, और स्टेनम फिर नरमी से उसका इलाज करता है और ज़िंदगी को निस्बतन आसान बना देता है। रिंग वर्म्स एक बीमारी है जो काफ़ी तंग करने वाली है। वो छोटे छोटे दाने बनकर एक चक्कर सा बना देते हैं, और ये रिंग वर्म बालों में हो, सर में हो, तो वहाँ से बिल्कुल बालों को, उतने हिस्से को बिल्कुल उखेड़ देता है। और एलोपेशिया की बीमारी जिसमें बालों के गुच्छे उतरते हैं, रिंग वर्म से मिजाज में बहुत मिलती है। हाँ, रिंग वर्म के नतीजे में हो या ना हो, मगर ये फंगस के नतीजे में गालिबन होती है। इसका मिजाज रिंग वर्म से बहुत मिलता है। इसमें मैं आपको पहले नुस्खा लिखवा चुका हूँ, लेकिन उसमें भी बेसिलिनम मैं ज़रूर देता हूँ। और बर्नेट का ये ख्याल है कि रिंग वर्म में बुनियादी वजह सिल्ली मादा है, और अगर किसी को रिंग वर्म, गोल चक्रों वाले वर्म्स की बीमारी हो तो उसको लाजिमन बेसिलिनम या ट्यूबरकुलिनम देनी चाहिए। जो मैंने रिंग वर्म में दवाएं मुफीद देखी हैं उनमें ये बेसिलिनम मैं 7 देता हूँ, और नेट्रम्योर 200 में भी मेरे तजर्बे में है कि रिंग वर्म में काफ़ी मुफीद है अगर इसके साथ मिला के दी जाए। इसके साथ फिर वो ट्यूक्रियम है या पिक्रिक एसिड भी इसमें काफ़ी मुफीद साबित होता है। बाज़ दफ़ा ये दवाएं पूरा काम ना करें तो सुराइनम की 1000 की एक खुराक दे दी जाए, तो उसके असर से जिल्द में अच्छा रद्द अमल पैदा होना शुरू हो जाता है और ये दवाएं काम करती हैं।